दोस्तों ये पागल लड़की अपने फोन के सामने इस केले को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की कार चला रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों ये पागल आदमी भी अपने फोन के सामने एक संतरे को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये आदमी इस संतरे को छील रहा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों फिर से ये पागल आदमी अपने फोन के सामने ढेर सारे टॉफी को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी इन पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हो तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में ये इमोजी लिख दो। और अंत में दोस्तों ये पागल आदमी इन सारे टॉफी को अपने फोन के सामने रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये आदमी उस टॉफी के ऊपर चढ़ रहा है। मतलब ऑसम।